على سيد الأنبياء والمرسلين أبي القاسم خاتم النبيين وبارك الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد فقد قال الله سبحانه في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. جو شخص اللہ کے شعائر کی تعظیم کرے تو یہ دلوں کے تقوی کا لازمی جز ہے. شاعر کے میں نے لغت سے اختیار کیا آپ کے نام کا بیان کیے گئے وہ چیزیں کہ جو اللہ کی طرف ذہن کو منتقل کریں اس کے نمایاں نکالیں تو میں نے آپ کے سامنے پیش کی جہاں میں بیت اللہ نے کہا بات اس نے منتقل ہو گیا منتقل ہوگا اللہ کی طرف مسجد کو لے کر بولا ہے تو لازمی طور سے اللہ کی طرف منتقل ہوگا. مگر میں چاہتا ہوں کہ قرآن مجید میں تلاش کروں کہ قرآن مجید میں آ کر شاعر اللہ کچھ نشان نام زندگی کی گئی ہے کہ کون سی ہے شاعر اللہ نے تو مجھے جو آیتیں قرآن مجید کی سمجھتی ہیں ان میں نام لے کے جو چیزوں کا کہا گیا ہے کہ یہ شاعر اللہ اور وہ جو آیتیں ہیں لہٰذا دو میں لیتے ہیں ایک آیت آج بیان کی جائے گی اور ایک آیت ان شاء اللہ کل بیان ہوگی. تو دونوں آیتوں کی نوعیت یہ ہے کہ دو چیزوں کا نام لے کر یہ نہیں کہا گیا ہے کہ یہی ہے چاہے اگر قرآن مجید یہ کہہ دیتا کہ یہ چاہے اللہ ہے تو ہم سمجھتے کہ تقسیم ہو گئے اس شاعر اللہ سے یا تعظیم جو ہوگی وہ سنی سو چیزوں کی ہوگی جنہیں قرآن مجید نے پیش کر دیا. مگر انداز یہ بتاتا ہے کہ جیسے استاد کبھی تعلیم کو سمجھانے کے لیے بطور مثال کوئی چیز پیش کر دیتا ہے تاکہ اس کے ذہن کی رہنمائی ہو پھر آتے کہ کون سی چیزیں ہیں اس طرح کی چیزیں ہیں جو اس میں داخل ہیں. اسی طرح سے قرآن مجید نے دو قسم کی چیزیں دو جگہ بیان کر دی ہیں کہ انسان کے ذہن کو راستہ بتانے کے لیے کہ اس قسم کی جو چیزیں ہوں وہ شاعر اللہ ہوں. اب میں وہ دو باتیں پڑھوں گا لیکن آپ دیکھیے گا کہ وہ چیزیں ویسی اتنی نمایاں ایسی اتنی رکھتی جنہیں میں نے پیش کیا تھا کہ اس کو دیکھ کے فورا منتقل ہو جیسے خانہ کعبہ جیسے عرش کا تصور جیسے خانہ خدا مسجد اس طرح کی وہ چیزیں نہیں ہیں اس سے دور ہیں. تب تو اس کی وجہ سے ہمارے ذہن کو بہت دور تک کوشش ہو جائے گی کہ جو براہ راست اللہ سے متعلق ویسی چیزیں ہیں وہ شاعر اللہ فقط نہیں ہے بلکہ اتنی دور سے جو نسبت اللہ کی طرف ہو وہ بھی شاعر اللہ بن جاتی ہیں. اور اسی لیے میں سمجھتا ہوں کہ قرآن نے ایسی چیزوں کو پیش کیا ہے کہ جو بظاہر نہیں معلوم ہوتی شاعر اللہ میں براہ راست اللہ سے تعلق نہیں معلوم ہوتا دوسری شخصیتوں سے تعلق معلوم ہوتا ہے پھر بھی ہے اس کو شاعر اللہ میں جب کہہ دیا جائے گا تو انسان کے ذہن کو بہت زیادہ وسعت مل جائے گی کہ وہ ان چیزوں کی تلاش کر سکیں گے جو شاعر اللہ میں.
لیتی ہے. پہلی آیت ان الصفا والمروة من شعائر اللہ. صفا اور مروة یہ دونوں پہاڑیاں شعائر اللہ میں سے ہیں. یہ نہیں کہا کہ یہ شعائر اللہ ہیں, بالکل وہی انداز جیسے مثال کے طور پر کوئی چیز سوچتی ہے ذہن کو آگے بڑھانے کے لیے. خیال رہا ہے کہ صفا اور مروہ جو ہیں یہ شعائر اللہ میں سے ہیں. اب شعائر اللہ میں سے ہیں تو اب تمہیں آتا ہے کہ جو اس قسم کی چیزیں ہوں ان کو تم شعائر اللہ میں سمجھو. اب میں نے غور کیا کہ صفا اور مروہ میں اگر کیا بات ہے جو یہ شعائر اللہ میں سے ہو. جو جب دیکھا تو اگر جا کے مسلم ہوا ہوتا اور نہ دیا ہوتا بلکہ جانے سے پہلے ہی نہیں تو سب کو یہ تھا صفا مروہ سنتے رہے کہ دو پہاڑ تو ہم نے جیسے جیسے پہاڑ دیکھے ہیں اس کے تبور پہاڑ ہی کہانے ہوتا ہے. تو ہم سمجھے کہ کوئی بہت بڑے پہاڑ ہوں گے کہ اس کے جسامت کی وجہ سے اللہ نے اس کو خاص طور پر شعائر اللہ میں سے قرار دیا. تو اب جا کے دیکھا حج میں تو دیکھنے کے بعد بس سنتے رہے کہ پہاڑ ہیں اس لیے ہم بھی سمجھنا کہتے ہیں کہ پہاڑ, ورنہ ہمارے یہاں تو کیلے اس سے زیادہ اونچے ہوتے ہیں. جتنے وہ پہاڑ ہیں کیا پہاڑ ہیں. جب میں گیا ہوں حج کے لیے تو اسی سال ڈائنامک ہوا کے اس کو دینوں کی شکل میں میرے سامنے بنایا گیا, کیونکہ ڈیڑھ مہینہ پہلے میں پہنچ گیا تھا مکہ معظمہ میں. تو میں کل آخری فرد کا جو پہاڑ کی شکل میں اس پر چڑھا. کچھ میرے ساتھ کر لوگ ہوں گے تو انہیں دنوں میں آئے ہوں گے تو پہاڑ کی شکل میں چڑھا اور اس کے بعد پھر آتے وقت دینوں کی شکل میں چڑھا, یعنی وہ قدیم شکل میں بھی میں اوپر گیا اور اس جدید شکل میں بھی اوپر گیا. اور اب میں یہ سوچنے لگا کہ آخر یہ لوگ اس کو بزت تو نہیں کہتے. یعنی وہ اصل پہاڑ ہی ختم کر دیا گیا تو پھر بزت نہ ہوا. اب جب وہ پھر آخر میں شکل ہوئی میرے سامنے اب تو نہ وہ بھی شکل بدل گئی اب ڈھال ہو گئی ہے, مگر اس وقت ڈھال نہیں تھی زینے بنائے گئے تھے. تو میں نے دیکھا کہ سات دنوں میں سات چیزوں میں صفا کی چوٹی آ گئی اور سات دنوں میں کوئی اور بس سات دن ہمیں کرنا پڑے. اس کے بعد یہ ہے نا کہ وہ بالکل آخر میں یہ بھی کو ملا کر کوئی جو پہاڑ کا ٹوٹ سر نہ پائے انسان کو اترنا وہاں سے شروع کرے صحیح کو طے کر کے وہ اپنے آخر جینے کی جو قدر تھی اس تک اپنے کو پہنچایا اور اس کے بعد اترے تو ہو گئی صحیح. تو اب سات دن ہمارے یہاں جو بڑا ممبر بڑے امام باہوں میں ہوتا ہے اس کی سیڑھیاں طاقت ہیں. سات دنوں کا ممبر ہوتا ہے جو ذرا بڑا ممبر ہوتا ہے. تو اسی وجہ سے میں نے جب دیکھا اب ایک اور واقعہ کہ جب حکم الہی ہوا کہ پتھر ماں کی عمر اب اعلانیہ تبدیل کیجیے اور پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم وہ صفا پر تشریف لے گئے یہ کتابوں میں دیکھتے تھے. تو جب تک دیکھا نہیں تھا پہلے تو وہی پہاڑ کا تصور کیا تو
बहाव पर चले गए तो आदमी कहाँ आवाज सुनेंगे। और फिर ये कि बहाव तो बेलू में शहर होता है, तो जनाब वहाँ बहाव पर आकर जगह जाके आपने पैराम पहुँचा दिया है, तो वहाँ आदमी कहाँ है, सदा बताया है सुनेंगे कौन। अब वो दोनों के सबूत सुनने के बहाव तो वो ऐसे है, और बस ये काटा है वो दाहिनी तरफ सफा है और वो बाई तरफ मरवा है, लिहाजा वो कहीं शहर से बाहर जाने का तो सबूत नहीं है। तो अब मैंने गौर किया कि ये पूरे सफा पर जाना नहीं था, ये तबलीग अकबर के लिए एक मेंबर की तलाश थी। जहाँ कोहे सफा मौजूद था उस तबलीग के लिए उसे मेंबर बना लिया, जहाँ कोहे सफा न था वहाँ पाला ने पिपर का मेंबर बना लिया। अब ये जिक्र कोहे सफा की तबलीग का और अमूमी तबलीग का आ गया तो मुझे दावत इस्लाम की तारीख याद आ गई कि दावत इस्लाम की तारीख ये मालूम होती है कि 40 वर्ष तक तो पैगंबर खुदा दावा पर मामूली नहीं थे। 40 वर्ष के बाद जिसे बेहतर कहते हैं, जब मामूल हुए दावा रिसालत पर तो 3 बरस तक ये पाबंदी रही कि घर के अंदर से बाहर बाहर न जाए, सिर्फ घर के अंदर रहे। तारीख का जुमला यह है कि बकया सदा का जमीन मुस्तफियन 3 बरस तक अलग मफी तौर से तबलीग पर मामूल है कि सिर्फ घर के अंदर बाहर बात न जाए। इसके मायने यह है कि खालिक की हिकमत इसकी मुतकाजी है कि ये राज रहे, तो मानना पड़ेगा कि घर की जितनी फर्जें हैं सब वो है जिन पर अल्लाह को भरोसा है। अब चाहे बूढ़ा हो तो वो अमानतदार खुदा है, चाहे बच्चा हो तो वो अमानतदार खुदा है, चाहे खातून हो तो वो अमानतदार खुदा दीजिए। अब 3 बरस के बाद वो आए तीसरी मंजिल अकीर तकल अकरदीन। अब आप अपने करीबी जो रिश्तेदार हैं उन तक पैगाम पहुँचाइए, चुनाते अब कुरैश को भी सबको नहीं बल्कि बनी हाकिम से अलग से उनको बुलाया गया और कुछ कुरैश के साथ पढ़ने उनको मजबूर किया गया और उन तक वो पैगाम पहुँचाया गया जो बहुत ज्यादा करीबी रिश्तेदार थे, उन तक वो पैगाम पहुँचाया गया। वो क्या पूरा नियत करना है तो दावत अकीरा को, उसके बाद वो पैगाम आया फसदा मत उम्र क्या बदलानियाँ तब्दील कीजिए, सब वो कोहे सफा पर तशरीफ ले रहे हैं। तो इसलिए मैंने ये 3 मंजिलें इताअत इस्लाम की बयान की कि दावत इस्लामी की रफ्तार ये है कि घर से बाहर घराने तक पहुँची, घराने से पूरी दुनिया तक पहुँची। अब मैं कहता हूँ कि तारीख के तालिबे इल्म से मैं पूछता हूँ कि अब सारुल ईमान को घर में ढूंढोगे या दुनिया में? जसामत के अतबार से तो ये नजर आया कि मुझे उसे पहाव कहने में भी सकें, तो फिर क्या है इस पहाव पर कभी खालिक करीम ने अपना दर्शन दिखाया था तो मैं समझूं कि हाँ अल्लाह से इसका कोई खास रिश्ता है, कोई खास ताल्लुक है, तो मैं आसानी से कह देता कि ये शाहरुल्लाह है। मगर ये कि हम
न हुजूर के कायदे किसी चीज को हम अवतार मानते नहीं कि अल्लाह ने अपने हुजूर किया हो। अल्लाह के इसमें जिस्मानियात से भरी है तो फिर ये उसने अपना जलवा कहीं निकाया हो। उसके दीदार की दुनिया मुंतजर होगी, हम तो उसका दीदार मुहाल समझते हैं, ना मुमकिन समझते हैं। अल्लाह का दीदार हो ही नहीं सकता तो अब फिर क्या, ये भी नहीं अवतार का हमसे तब नहीं रखते कि उसने हुजूर किया अल्लाह ने कभी उसके अंदर होके नुमाया हुआ, ये भी नहीं। तो अब तलाश की मैंने क्या आखिर यह कोहे सफा और मरवा में क्या खसूसियत है जिसकी बिना के ऊपर ये दोनों शायर अल्लाह हो गए। तो अब अंबिया की तारीफ देखी, अंबिया के आला देखी, तो ये पता चला है कि जब खलील खुदा बजायर ब्यासा बीवी के दबाव से, ब्यासा बीवी यानी जनाब सारा उनके दबाव से दूसरी बीवी यानी जनाब हाजिरा को उनके दूध पीते बच्चे के साथ घर से निकालते ले गए बाहर मुल्क से शाम में थे। उस वक्त तो कयाम शाम में था, वो कनान जिसको कहते हैं वो तो वही है जो अब बैतुल मुकद्दस वगैरह फलस्तीन का इलाका वही है कनान। तो वहां कयाम था तो वहां से ले गए। अब मैंने कहा कि बज़ाहिर ब्यासा बीवी के कहने से उनके दबाव से, मगर मैं जब हकीकत को गौर करता हूँ तो पता चलता है कि वो बीवी का इतरार बहाना बन गया खुदा के किसी मकसद की तकमील का। वरना खलीलुल्लाह सिर्फ औरत के कहने से वो तो उनका कहना बहाना बन गया मकसद इलाही का पूरा करना था। और उसका सबूत एक जुमले से मिलेगा जो खलील की जबान से निकला और अभी मैं पेश करूंगा। है कि अब ले गए और शाम से निकले हो कहीं बीच में रुकते ही नहीं और यहाँ तक के ये आग हो गया जहाँ न पानी हो वहां पहुंचकर बीवी को मरकब से उतार दिया और बच्चे को उनके पास छोड़ दिया। चलते वक्त बीवी ने ये पूछा कि किस पर छोड़े जा रहे हैं, तो जवाब ने कहा कि जिसके हुक्म से पहुंचाया। अब तो पता चल गया कि ब्यासा बीवी का इकरार फकत नहीं था और आज जीवन अगर ब्यासा बीवी के इकरार से इतनी बड़ी व्यक्ति एक खातून के साथ और उसके यानी इतनी बजाय बेरहमी महसूस करती है कि उनके छोटे बच्चे को इस जगह पर पहुंचाया जा रहा है बड़ी बीवी के इकरार से, तो मैं कहता हूँ कि गुनाह न होता कम अज कम करके औलाद तो होता जिस पर अल्लाह काम करता। लेकिन हम यहाँ देखते हैं कि बजाय किताब होता जो करके अल्लाह पर अंबिया पर होता रहा है यहाँ और इनामात की बारिश हो गई। और आज दीजिए तो या तो ये मानना पड़ेगा कि वो बीवी ही जिन्हें बेकारा कुछ इतनी बुलंद दर्जे की हैं कि उन्होंने इकरार वही किया जो मंजूर है कुदरत का, और या वही जो मैंने कहा था उनका इकरार राय भी बहाना बन गया
एक जाहिरी सबब हो गया, हकीकत में अल्लाह का हुक्म है। क्या हमारा मकसद ये चीन है कि तुम ले जाओ और कहीं बीच में न ठहरना, वहीं जाकर ठहरना, वरना अगर अपनी राय से ठहराते तो कम से कम किसी चेकमेंट के पास ठहराते। ये बीवी ने तो ही कहा था कि आप आपको बिहार जंगल में ले जाके टोली देना, मालूम होता है कि हालत को वहीं पहुंचाना था। और वहां अब जब चलने लगे तो एक मकीजा पानी का और एक रोटी, ये दो रोटियां भूटे हो गए। अब जाहिर है कि वो रोटियां कब तक वफा करती और वो पानी कब तक चलता, कब तक वो बाकी रहता। चौदह अर्से के बाद और बिल्कुल पिछली तौर से मालूम होता है कि पहले माँ के ऊपर भूख और प्यास का लगा हुआ और जब तक अपना मामला रहा बजराज की, अब जब वो भूख और प्यास की शिद्दत इतनी हो रही कि जो फिक्री जखीरे रिजा बच्चा बच्चे का होता है वो खत्म हो गया, बच्चों का प्यास और भूख का लगा हुआ, अब बच्चा समझने लगा तो देता हूँ। अब जो बेटा हुई तो चिमकानी धरी जाते वहां कोई विराट नहीं है ना, वहां पानी है। तो अब चिमकानी कोशिश ये थी कि ऊपर जाने से जरा हद से नजर में उतर हो जाती है, दूर तक दिखाई देने लगता है ना, तो इसलिए पहाड़ पर जाके देखूं कि कोई काफिला आ रहा हो या कहीं टायर होते हुए नजर आ रहे हैं, वो अलामत होते हैं कि पानी उधर मौजूद है। तो कोई निशान पानी का नजर आए तो दाहिनी तरफ सफा पहाड़ी थी, बाई तरफ मरवा पहाड़ी थी, और वहां जाकर देखा तो वहां कहीं नाम निशान भी पानी का नजर नहीं आता। अब पहाड़ी पर जाते हैं तो ख्याल होता है बच्चा अकेला है, मुझे कोई एरियत में पहुंचे। बच्चे के पास आती हैं तो फिर तो उतना देखा नहीं जाता, और फिर अब इम्कानी कोशिश के लिए कि पैर उस वक्त नजर में पता की हो या उस वक्त काफिला ना आ रहा हो। फिर जब यहां तक के सात दफा सफा और मरवा के दरमियान आई और गई, कभी इधर आई और फिर बच्चे के पास आके उसे देखा और फिर उधर गई और वहां देखा, और इस तरह सात दफा मजरात हुई। अब मैं कह रहा बाबा है मजरात है, मैं कहता हूं और कीजिए कि हम सरोजा जाते हैं तो सात दफा की सही में मजरत में जरा थकन हो जाती है, जाए के खातून जो खुद न जाने कब से भूखी और है। तो नतीजा यह है कि मेरे ख्याल में अब तक के टूर हो गई, जब सात दफा मतलब हुई आने जाने में अब तक गई बिल्कुल। तो अब मैं कहता हूं खालत करी बाद में जो इंतजाम करेगा, अरे वो पहले ही कर देता, जिस वक्त बच्चे का प्यार का लड़वा हुआ उसी वक्त वो इंतजाम हो जाता। मगर कुदरत को तो ये सुन्नत कि जब तक सही नकल लो मदद इलाही शामिल नहीं होती, पलवा दीजिए मगर दरवाजे खोल दे तो नहीं खुलेंगे, जो मुमकिन कोशिश है वो करो, फिर खुदा से दुआ मांगो। तो हुजूर वाला
मुमकिन सड़ी जो थी और नाम उस अमल का सड़ी हो गया और वो सड़ी जुजवे हज बन गई उसी नाम से हज का जुज है। अब भी सड़ी सफा मरवा के दरमियान अरकान हज में से है तो हज जब सात मरतबा किया मदरब के बाद बिल्कुल नाम मिलती हो गई और थक के दूर हो गई। अब आती हैं तो देखती हैं कि जहाँ बच्चा इज़्तिराब और परेशानी और बेताबी से रिहनिया लगा हुआ था पैरों से जो निशाना बने वही पानी के तोते पानी उबल रहा था उन्हीं पैरों के नीचे के निशानों से वो पानी उबल रहा है। बस अब इज़्तिराब परेशानी और ये पानी जो देखा जल्दी से रेत जमा की और कहा जन जन ये उस जमाने की जबान में जन जन उसका तर्जुमा थम थम मासूम ने फरमाया कि खुदा रहमत करे हाजिरा पर उन्होंने कह दिया थम थम अगर वो इस तरह रोकती नहीं तो वो बहता हुआ चश्मा जारी हो जाता। अब उन्होंने महसूस होना दिया कि वो कुआं रह गया वो चाहे रंजम हो गया वरना वो नहरे रंजन होती। तो हुजूर अब गौर कीजिए वो कुदरत की तरफ से उस प्यासे बच्चे के लिए जो पानी नमूदार किया गया उसमें क्या कुदरत खुदा है जो हज को हजरा चाहते हैं उनका मुशाहदा होगा है कि अब तो सुना बहुत पाबंदियां हो गई हैं और बहुत मुश्किल से रसाई उसमें करती है लेकिन उस जमाने में तो ये सब पाबंदियां ये सब उसमें ये जो रुकावटें बीच में थी नहीं थी तो लोग जाते थे और जितने भी बर्तन खराब होते थे वो ले जाते थे उनमें भर भर के लाते थे ताकि अपने साथ ले जाएं और कपड़े धोते थे और कपड़ों धोए धोए पर पूरे धो के लाते थे ताकि तबरुकन वो उनके पास लाते रहे। लेकिन कभी सुनने में नहीं आया कि चाहे जंगल में पानी खत्म हो गया और अब वो पानी लेने में बुखुल करने लगा। जो एक बीवी के लिए एक बच्चे की प्यास बुझाने के लिए अल्लाह की तरफ से चश्मे अता जारी हुआ उसका खजाना कभी खत्म नहीं होता तो अल्लाह की अता का खजाना कहाँ खत्म होता। और वो दोनों पहाड़ियां वो अल्लाह में दाखिल हो गई। अब उनका पहाड़ियों में क्या है वो रिवायत नहीं बताती कि हाजिरा के भाव से कोई खून का अगला सबका हो जो जमीन में जन्म हो गया हो सिर्फ इसलिए कि अल्लाह पर तवक्कुल करने वाली एक दीदी के कदम से वो पहाड़ियां नष्ट हो गई। तो वो पहाड़ियां चाहे उल्लाहने बन गई तो वो का जमीन जहां 72 शहीदों का खून जख्म हो गया हो वो जमीन अगर हम रहे चाहे उल्लाहने है तो दरमियान
सही करना होगी, करना होगा। और मैं नाजी साहब से पूछता हूँ कि क्या आप भी प्यारे हैं पानी तलाश कर रहे हैं? जी नहीं, इनको पानी की कोई तलाश नहीं, इनके पास अलहमदुल्ला अब तो जमजम जारी है। घर पर न हो जब भी जमजम से पानी पी ले। अब तलाश पानी की नहीं है, मालूम होता है कि अगले नफरत का ताल्लुक पहले अल्लाह के बंदे से है जिसने वो काम उसकी राह में अंजाम दिया हो, और बाद वालों का काम उसकी शरीर का बनाना है, उसकी याद का कायम रखना है। सभीों को दुनिया में इज्जत कहती है, मैं कहता हूँ ये हाजी साहब हर एक सभी बने हैं, अरे बगैर सभी बने में पूरे नहीं होता, वरना ये खुद क्या कर रहे हैं, तलाश कर रहे हैं पानी की, ये सिर्फ सभी बने हैं जना भी हाजी रहती, तो वो सभी उनके कुदरत आने में कुदरत है, खालिफ फितरत से बहुत आलिम फितरत कौन होगा कि लफ्जी तज़किरे से उतना ज़हन इंसानी पर नक्श कायम नहीं होता जितना के कोई अमली मुदाहरा हो उसके साथ हो। अगर फकत सही का तज़किरा सुनते रहें तो उतना ज़हन पर उस अमल का असर कायम नहीं होगा जितना के हर हज के मौके पर फरीजा अदा करते हुए उसी नाम से उस अमल को दोहराए तो वो फरीजा अदा होता है। उसी तरह से अरकान हज जो है सब यादगारे हैं, ये सही है, ये जनाबे हाजिरा की शरी है, और ये जो दस दिन इसको मीना में जाकर कुर्बानियां होती हैं ये क्या है? ये जनाबे इस्माइल के कुर्बानी की शरी है, और अगर शरी बनाना ना होता सिर्फ याद ताजा करना होता तो हुक्म होता कि दस दिन इसको जमा होगा करो, और वो आयात जो कुर्बानी है इस्माइल से मुतालिक है उन आयात की तिलावत कर लिया करो, ज्यादा से ज्यादा उसके मानी बता लिया करो, और बस काफी था। लेकिन भाई लफ्जी याद से उतना असर कायम नहीं होता जितना अमली याद से कायम होता है, इसलिए हज के दौरान में तो वो फरीजा हो गया कि बगैर उसके हज पूरे ही नहीं होगा, और यूं भी हर जगह अपने अपने शहर में वो कुर्बानी करे तो बहुत बड़ा उसका सवाब, मुस्तहब मुअक्कद इंतहाई ताकीद उसकी, और बाप मुसलमान जो वाजिबात नहीं अदा करते वो उसमें पाबंद हैं, और लाखों रुपया सब करते हैं, और उस जानवर की कीमत बढ़ाने में इस्तेमाल करते हैं, यानी उस इब्राहिम के फर्जन की शरीर के लिए कितना रुपया खर्च हो जाए, मगर रसूल खुदा के फर्जन के नाम पर भी शरीर बने उसमें इनके नजदीक जो पैसा जाए वो बर्बाद। मैं कहता हूँ कि कुर्बानी इस्माइल दस रिलीज को कुर्बानी हो गए दस मुहर्रम को, और अब हर मुसलमान हर नुक्ते नजर का मुसलमान गौर करे कि हजरत इब्राहिम से हमारा रिश्ता इत्तेहादी है अमली नहीं है, यानी उनकी रिसालत पर ईमान लाना है मगर उनकी शरीयत पर चलना है। तो जिस रसूल से हमको अमल का रिश्ता नहीं है उसकी कुर्बानी याद रखने से काबिल हो, और अपना रसूल रिश्ते इत्तेहादी और अमली दोनों रिश्ते हैं उसके घर की कुर्बानी भुला देने के काबिल हो, जवाब
इस गिरी है और इस अदा के ऊपर तो बहुत तरह तरह के मंत्र पवन सभी के साथ हालात किए जाते हैं। फिर ये कहा जाता है कि इतने बड़े मकदमे पर फायद हुए जिंदे जा रहे तुम्हें, तो उनके ऊपर तो खुशी करना चाहिए। ये धन का एक होता है, इसका हमें इतने बड़े मसले पर फायद हुए थे, क्या आदत कर रहे थे बाद अल्फाज ऐसे अंदाज में पेश किए जाते हैं कि दूसरा आदमी वाते ही जैसे गौर करने लगता है कि हाँ घट चुका है। लेकिन मैं कहता हूँ कि देखिए उसूल का तकाजा एक होता है, मंजिल का नतीजा एक ही होता है। कुर्बानी है इस्माइल में क्या हुआ था, कुर्बानी मिलता ही हो गई। कुर्बानी हुसैन में क्या हुआ, कुर्बानी हो गई। अगर कुर्बानी इस्माइल की याद बतावे गम होती तो मैं कहता कि कुर्बानी हुसैन की याद याद बतावे खुशी हो। लेकिन है मुसलमान बताए कि कुर्बानी इस्माइल की याद तो होती है तो बतावे ईद है या नहीं, ईद है तो इसके मायने खुशी की जाती है। जैसे ईद में नए कपड़े पहने जाते हैं वैसे ही बकरीद में नए कपड़े पहने जाते हैं तो खुशी जाहिर की है। इसकी खुशी है ना कि नबी राजा बच गया, उसे करबला नमाज़ करो तो रसूल राजा मर गया। सुभान अल्लाह जो अर्ज कर रहा था मैं वो अर्ज करूँ, देखिए वहाँ कुर्बानी है इस्माइल में, अब सिर्फ वो आयतें पहुंची जाती वो आगे बयान हो जाता याद के लिए जा रही था। लेकिन ये इतने हर जगह कुर्बानियां हों तो ये कभी लायक नहीं है तो क्या है, कुर्बानी की याद है याद की जाती है। मगर अब एक पहलू पर मैं आपको तवज्जो दिलाऊंगा, और आज नागरी रजा से पिछली देर में शुरू हुई है इसलिए आपसे मजलब के साथ चेयरमैन ज्यादा दूलानी बयान नहीं कर रहा हूँ कि हजूर जरा गौर कीजिए कि ये कभी किसकी है। आप ही विजना भी इस्माइल की, मैं कहता हूँ जनाब इस्माइल दबा तो नहीं हुए थे तो फिर ये कभी है किसकी है। जनाब इस्माइल का तो आप जो मैं कह रहा हूँ तो और कीजिए क्या चाहिए है नहीं, ये जनाब इस्माइल की कभी नहीं है, ये उस गोस्वन की कभी है जो जनाब इस्माइल के सिद्धि में आया। तो सिद्धि में आया था जरा तो वो हुआ तो उस गोस्वन की कभी है, ये जितनी कुर्बानियां होती हैं इसके मानी ये है कि कोई हैवान भी अगर नबी राजे के काम आया हो तो हैवान की कभी बतौर यादगार खालिक की तरफ से कायम की गई है। अब हम अगर सुलझना की कभी तैयार करें तो उस पर इतराज न कीजिएगा, वो गोस्वन खलील के वर्जन के काम आया था और ये सुलझना हबीब के वर्जन के काम आया। वो कुर्बानी इस्माइल थी, ये कुर्बानी हुसैन, उसे तमाम दुनिया याद करती है, वो इतिहास पर मुस्तकिल है और कुर्बानी हुसैन में तकल्लुक है। वो कहता है कि आखिर है ये कितना वो जो नबी थे इस्माइल, मैं कहता हूँ कि इस्माइल हुसैन क्यों कहते हो,
ये कहो कि वो खलील के घर की कुर्बानी थी, ये हबीब के घर की कुर्बानी। अब अगर तुम हबीब खुदा को खलील से बेहतर समझते हो तो फिर हुसैन की यादगार को यादगार इस्माइल से तुम्हें उधर मानना पड़ेगा। और फिर मैं कहता हूँ कि जहां तक कुर्बानी का तस्वुर है तो कुर्बानी में इस्माइल की और हुसैन की कुर्बानी में फर्क कितना है। इस्माइल जब महाराज कुर्बानी में आए हैं तो कोई रिवायत नहीं बचा सकती कि वो भूखे और प्यासे हों। वो जब भूखे प्यासे थे तो एक तो जमजम कुर्बानी के मौके पर तो न भूखे थे और न प्यासे थे, और करबला ने जो कुर्बानी है वो जब थे इनके भूखे प्यासे। महान कुर्बानी इस्माइल में इब्राहिम का किरदार और था, इस्माइल का किरदार और था। इब्राहिम का इम्तिहान था दवा करने का और इस्माइल का किरदार था दवा होने का। और करबला में होता है वो तो बबक के वालिद इब्राहिम भी थे और इस्माइल भी थे। वो इस्माइल थे अपने जिंदे बुजुर्गवार रसूलुल्लाह की इज्जत से कि वो खलील की तरफ की कुर्बानी थी, ये हबीब की तरफ की कुर्बानी, और ये इब्राहिम के अपने अली अकबर और अली अकबर के लिहाज। क्योंकि मैं तो कहता हूँ कि इन्होंने अच्छा रहा इस्माइल राह खुदा में पेश कर दिए। और कोई कहे कि सब अठारह को आपने एक दर्जे का प्रयास दिया बैठे, इसलिए मैं क्या करूं। हजरत इमाम जैनुल आबिदीन रहते राम जब मीनार ने पूछा कि कब तक लो लीजिएगा, तो आपने फरमाया कि याकूब के बारह फर्जन से एक फर्जन नंबर स्पेशल हो गया, तो इतना रोए कि आंखों की बताया जाती रही और मेरे सामने तो अठारह की कुर्बानियां देखनी है जिनका मित्र नजीर हुए जमीन पर लगा। ये इमाम मासूम ने तमाम अपराध को सनक दी है कि पूरे सब अठारह ऐसे थे कि जिनका मित्र नजीर तमाम आलम में नहीं था। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि इन्होंने अठारह इस्माइल राय खुदा में पेश कर दिए और जनाब इस्माइल की कुर्बानी के मरने पर खालिक ने उनकी उम्र को नुमाया किया है। जनाब इस्माइल की उम्र को एक लाख से इनके जब बच्चा इस काबिल हुआ कि बाप के दास जरा चल दे सके तो दूध लम्मा भला बच्चा जब चाई की मंजिल तक पहुंच गया जरा बाप के दास दास यानी इसके लिए दोनों पहलू मुजमर है कि कमजन था कि अभी जवान नहीं हुआ था, और ये भी पहलू मजबूर है कि इतना छोटा नहीं था कि बाप के कुछ काम न आ सके। ऐसा था कि बाप के साथ कुछ लोग धूप सकता था। इस तरह कुर्बानी की अहमियत को खराब न मैं कहता हूँ दो पहलू है उसमें, एक कमजनी का है और एक चलने चलने फिरने से जो कार है। तो अब गौर कीजिए आपके लिए एक लफ्ज काफी है। मैं कहता हूँ कि वो कमचनी वाला पहलू तरक्की करके अली अकबर तक गया और वो जो कार आमद होने का पहलू था वो तरक्की करके अली अकबर तक गया। तो अब वो कुर्बानी याद रखने के काबिल हो और ये कुर्बानी याद रखने के काबिल ना हो। और अब जो पहलू मैंने नुमाया किया था कि वो कुर्बानी वो जो होती है बकरीद के दिन वो जनाब इस्माइल की छवि नहीं है, वो उद्घोषण की छवि है। इसलिए कि वो नबी जाते के काम आए। तो अब मैंने कहा कि अब जो हैवान
हुसैन के काम आया। बस अब देखिए कि इसने रुझना है कि यादगार करते हैं। बस ये यादगारी है, ये गलत तस्वीर है कि उसको चिंता भी नहीं तब तक होती है कि उसे मामू से बता देते हैं। और नहीं बच्चे की याद कर जैसे अलम है जैसे जरी है, ये यादें हैं, यादों के काम करने का जरिए है। वैसे ही तो देना है, जब निस्बत है तो उसका कुछ एहतराम है, उसकी तो नहीं जरूरत है। परंतु ये सुलझना है, इसने क्या काम किया? अरब में अरब की फरासत मशहूर है, जाएगी वो गोवा जो करबला के ऐसे जिहाद के लिए मुंतखब किया गया। सुबह से लेके सुबह तक जिसने पुकारा मौला उसकी लाश मिल गए, तो ये सफर सफर होता था। ये दुर्जनाही था जो हरेक के लाटे पर मौला को ले जाता, और किस आलम में जो खत आया था इमने साहब का फोर के पास इमने रियाज का, उसमें ये था कि ऐसी जगह उतारना जहां न पानी हो न घास हो। ये गाय के लिए था, ये इसीलिए था कि पानी न हो ताकि सवार प्याते रहे और घास न हो ताकि मरकब प्याते रहे। वो अरब से जानते थे कि घोड़ा मैदानी जंग में बराबर से सिपाही का काम करता है, दुश्मन को दस पर लाता भी है, दुश्मन की इज्जत से बचाता भी है। तो वो था कि सवार प्याते रहे और मरकब भी भूखे रहे प्याते रहे। तो न जाने कब से ये मरकब प्याते थे, कब से ये भूखे थे। और उस आलम में सुबह से लेकर जोर तक उसका इनका दाग इस तरह दिया कि जहां मौला जिसकी रात पर गए, और इतने ही तो नहीं के जाते थे उसके अंदर उस पर नहीं, 57 बरस की उम्र में मौला की ताकत ये थी, जब तक अठार रहे तब तक तो लाके उठवाए, किसी की रात को मैदान में रहने नहीं दिया, उस वक्त तक तो उठवाए। लेकिन जब दिल के टुकड़ों की बारी आई तो सब खुद उठाए, मोहम्मद की कंपनी मगर रिवायात से साबित होता है कि ना राजद थे जनाबे कासिम थे, जनाबे कासिम ने तो हद्दे बुलूम करने को बाकी सर नौजवान नौजवान। तो मौला के 57 बरस की उम्र में उम्र ये थी कि लाख को जवान की उठाते थे और उसे संभाले हुए पुछते बरस पर सवार हो जाते। तो मैं कहता हूँ कि ये दुर्जना है जिसने सब तुमके ताबूत का काम किया, जितने लाके हैं लगाव तक वो दुर्जना की पुष्ट पर आए, किसी दुर्जना की पुष्ट पर लाए गए। और जाहिर करबला में इमामत की ताकतों से कुतर नहीं किया जा रहा था, वरना लंबी तो वहां तक ढेर बचड़ी ताकतों के लिहाज से हमारे का दर्द किया जा रहा था, जब भी हमारे सामने नदी में पेश करने का हक है, वरना जो अमल हो हमारे लिए नदी थोड़ी बन सकता है। ये कहां ये ताकत थी और कहां जब कासिम जो बच्चा थे उनकी लाश पर मौला पहुंचे तो उठाई तो कासिम की लाश, मगर आलम के घोड़े पर नहीं रह गए। अब चले ये फूल ऐसा बच्चा, मगर आलम यह है कि अब कमर सीधी नहीं होती और पैर जमीन पर पिसले जाते। कासिम की लाश को
तक पहुँचाया और बस जहाँ तक मेरे है ये आखिरी लाश है जो मौला ने उठा के देने तक पहुँचाई। अब इसके बाद अब्बास का लाशा है वो जो उठ सकता ही नहीं था और अली अकबर का लाशा तुम्हारा ने लग किया है देखी जा चुका है मगर जो रिवायत में है उसको मकासिन में महबूब करता हूँ जब अली अकबर की लाश जब मैं कह चुका कि बेटरी है कैसे अब तो हिम्मती नहीं मिली लाश उठा देखी तुम बच्चे निकल आए थे अपने भाई की लाश ले चलो और मैं कहता हूँ एक बवार ना खुशगवार वो मशहूर रिवायत जो है उसके लिहाज से जिसको सवाल आपके लिए मैदान में बुलंद किया है फिर उसकी लाश को भी इसी के कुर्सियों पर मैंने तक लाए हैं शायद ये बड़ा खबर आत्मा इम्तिहान जो जिनाजा हुआ हो मेरी बेटी की लाश उसके साथ सेवे के करीब आए तो बोले से उतर पड़े और अब वो आगरा की जिन्होंने सात दफा मदद की और अब ये करबला का खलील है ये करबला में हम का असर बहुत समझदार है मगर मुझे तरद्दुद नहीं नजर आता तो एक मंजिल है जहाँ तरद्दुद नजर आ रहा है वो अमर आशूर का तरीका है चार दफा पीछे हटते हैं को भी आगे नहीं से रात और भगवान पर होता है इन्ना लीला है तो उलमा ने कहा है कि ये अमल बताहिर अमल हुसैन की छवि है जब अली अकबर को ला रहे थे तो लैला से तरफ नीमा के क्या करूँ जानकी जी के कहाँ जा रहे हैं मगर ईमान को तरद्दुद था कि रबाब से क्या कहूंगा सुना के अब चाहते हैं कि हम तो क्या है मगर फिर वापस चले आते हैं जैसे हिम्मत नहीं होती चार दफा आगे बढ़े और चार दफा पीछे हटे और मुझे उर्दू जबान में यही लफ्ज़ें मिलती हैं कि आखिर में दिल को अपने मजबूत करके खेमे के अंदर गए कहा कुछ नहीं देखा माँ के गोद में बकरे को दे और जिस चीज को मैंने महसूस कर लिया उसे बदाव बदला महसूस न करते उन्होंने भी महसूस किया जैसे मौला को उससे शर्मिंदगी है तो क्या कहना यह है फखरे हाजिरा जो करबला के मैदान की खवातीन है इन्होंने एक जुमला कहा है बच्चे के मर्सिए वो मर्सिया भी है और गोया मौला की तरफ से उधर खाही भी है बच्चे से मुखातिब होकर बैठती हैं क्या गुजरिया दुर्गा जो है वो बच्चे का तुम्हारा ऐसा भी तबाह कर दिया जाता है मतलब यह कि मौला का निंदा न पूछिए अरे कहीं दुनिया में जो हुआ है तो माशाल्लाह अभी मुझे गुरजिना के बात को मुकम्मल करना है कि ये सब बड़ा गुरजिना ने इंजाम दिए अब आखिरी काम वो मौका कि जब कुछ अब वाकई जो के रसूल से खाली हो अब देखता है कि मैं सवाल से पूछता हूँ तो क्या किया दाईं तरफ देखा बाईं तरफ देखा अगर अब्बास होते तुमसे जाकर इशारा करता अगर होते तुमसे जाकर इशारा करता अगर वो तो जमीन है गर्म होकर बात को मन में आ
क्या करता हूँ, मैं कहता हूँ कि आप सुनते होंगे रिवायतों में एक बीवी के लिए हजरत रहमत के लिए जवाबदार है, उसे बात नहीं है। मैं मेरा जमीन उसे गवारा नहीं करता। मैं कहता हूँ कि मौला जहाँ बिठा रहे थे वहाँ सब बीवियाँ बैठी नहीं, तो उसका सबूत यह है कि कोई बीवी खेमे के बाहर होती तो दुर्जना को दर खेमा पर जाने की जरूरत न होती। इसने क्या किया, पेशानी पूरे हुसैन से लगी, वो सीधा दर खेमा पर गया, वहां पर दुआ करते हैं निकलते उससे एक आवाज बुलंद की, दुर्जना की आवाज जो बुलंद की स्वास्थ्य कोई भवा दरवाजे पर नहीं आया, सकीना दरवाजे पर आया। के बाद सकी हुई है तीन संबंध है, अरे मेरे बाबा शहीद हो गए, अरे मेरे बाबा शहीद हो गए। अब इसकी कयामत फ्रेश खबर आ गई, अगर दूसरे बीवियों ने कदम नहीं निकाला उसका सबूत यह है कि अगर बीवियाँ खेमों के बाहर होती तो आग न लगाई जाती, क्योंकि बीवियाँ खेमे के अंदर नहीं, इसलिए कया ने आग लगा दी। अब एक खेमे में आग रखती है बीवियाँ दूसरे खेमे में जाती है, आग रखती है यहाँ तक जब सब तरफ खेमों में आग लग गई, चारों तरफ जो लोग सब हिम्मत की आई पानी आप जानकी में फातिमा है, आप बताइए खेमों में आग लगी है, जल के मल जाए या बाहर निकले, और अब जैनब कहती है कि अरे बगैर इमाम वक्त के पूछे बेटा करते सब कहाँ आई, जहाँ हमारा आपका चौथा इमाम रत्न तोड़ा हुआ है, देखिए तलवार भी मुसीबत है तीर भी मुसीबत है मगर ये किससे की मुसीबत है। बात के बाद बहस्य से ईमान पहला न खूबी पूछ रही है, बताओ क्या करें, अभी अपने मुझे कहते हैं कि है मुझे बस बाहर निकलिए, दीजिए वो बीवियाँ जिनकी माँ का जनाजा रात को उठता था वो रो दे रहे होते